अच्छी लगी। हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल डॉक्टर नीतू परिहार व्लॉग्स। तो होप आपको मेरे अपडेट्स जो हैं वो पसंद आ रहे होंगे। तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। और आज का जो व्लॉग है मेरा फर्स्ट खाने वाला व्लॉग है। तो मुकबैंग भी कह सकते हैं, या मैं फर्स्ट टाइम कोरियन कुछ चीज़ें, बहुत ज़्यादा तो नहीं, दो तीन चीज़ें वो ट्राई कर रही हूँ। तो देखते हैं कैसा रहता है टेस्ट, और वो इंडियन पैलेट के हिसाब से है कि नहीं, या मुझे हो सकता है कि मुझे कम पसंद आए, या हो सकता है मुझे ज़्यादा पसंद आए और आप लोग की राय कुछ और हो। तो मैं ट्राई करती हूँ, मैं अपने टेस्ट के हिसाब से आपको बताती हूँ कि मुझे कैसा लगा। जो दो तीन चीज़ें मैं ट्राई कर रही हूँ, ठीक है। तो देखते चलते हैं आगे, बढ़ते हैं आगे चलते हैं आगे, बढ़ते हैं आगे मेरे व्लॉग के साथ, और आप भी बने रहिए मेरे व्लॉग के साथ। तो ये कुछ चीज़ें मैं आपको बता देती हूँ। ये है रैमन, और ये नॉन वेज है, ठीक है, मतलब चिकन रैमन है। इसके साथ आपको मिलता है कि ये सॉस, ठीक है। तो ये आपको जब रैमन थोड़े से बॉईल हो जाए तो उसमें ऐड करना होता है। उसके साथ आपको मिलते हैं कुछ सेसमी सीड्स, जिसमें आप रैमन, और इसके आई थिंक सीवीड भी है इसके ऊपर। तो ये सेसमी सीड्स और ये हम इसमें मिक्स करेंगे साथ में। हाँ, जो दूसरी चीज़ है वो मैं आपको दिखाती हूँ, वो है तपोकी। तपोकी तपोकी बेसिकली क्या होते हैं, राइस केक्स होते हैं। राइस केक्स इन द सेंस, राइस होते हैं, उन्हें आप बॉईल करके, या रात भर आप उन्हें भिगो के फिर बॉईल करके आप उनको आटा, जैसे जैसे हमारे इसमें गूंथते हैं ना, आटा गूंथ लेते हैं, फिर उसकी इस तरह से आप लंबे लंबे स्टिक जैसे काट लेते हैं, उसे कहते हैं तपोकी, ठीक है। और प्लीज़ डू नॉट जज मी, जिन्हें लगे कि मैं कोरियन फूड या चाहे जो भी रेमन वगैरह है वो विदाउट चॉपस्टिक खा रही हूँ। तो मुझे इसके साथ ये फोक विद आई थिंक थोड़ा सा स्पून मिला है, ये फोक है, तो इसको हम यूज़ करेंगे, ओके। साथ में तपोकी में क्या था मैं आपको बता देती हूँ ये थे राइस केक, साथ में इसके साथ मिलता है एक चीज़ पाउडर, और चीज़ पाउडर था, सब कुछ कोरियन में लिखा हुआ है, लेकिन मैं आपको बता दे रही हूँ साथ में इसी तरह का, जिस तरह का सॉस इसके साथ था, उसी तरह का सिमिलर सॉस इसी के साथ भी मिला था, ठीक है। नेक्स्ट जो थिंग है, जो मुझे बहुत पसंद है, मतलब मैंने थोड़ा सैलेड वगैरह खाए हैं उस तरह के कोरियन टाइप के, तो उसमें मैंने सीवीड वगैरह खाया है, तो ये सीवीड मुझे बहुत पसंद है वैसे भी, और ये थोड़ा सा क्रिस्पी है, मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये सीवीड है, और ये एक मैंने ऑमलेट बनाया है। मैंने काफ़ी सारी वीडियोस में देखा है कोरियन वाली, कि उन्हें वो बहुत खाते हैं एग इन फूड्स के साथ। तो लेट्स जस्ट ट्राई दिस फूड, और मैं आपको बताती हूँ कि ये कैसा रहा। तो सबसे पहले हम ट्राई करेंगे नूडल्स, सॉरी रेमन कई लोग कहे ओ नहीं नहीं नहीं, आप नूडल्स को रेमन्स को नूडल्स मत बोलो, दे आर टोटली डिफरेंट। तो मैं आपको ट्राई करके बताती हूँ।
मैं आपको बता दूँ, इसके ऊपर लिखा था हॉट एंड स्पाइसी। तो हमने ये डाला इसके ऊपर एक सीवीड, और हम इसके साथ अब ट्राई करेंगे। बता, थोड़ा स्वीट साइड में है। हॉट एंड स्पाइसी की अगर डेफिनेशन देंगे तो जो हॉटनेस है वो काफ़ी बाद में किक कर रही है, लेकिन बहुत स्लाइट सा। हमारे इंडियन पैलेट में हम लोग शायद इससे ज़्यादा तीखा खा सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा एंड में किक कर रहा है, लेकिन थोड़ा स्वीट साइड भी है। नूडल तक काफ़ी टेस्टी है। हम लोग को आदत है मैगी खाने की, लेकिन अगर मैं कहूँ कि मुझे पसंद आ रहा है तो हाँ, पसंद आ रहा है। हल्का स्पाइसी भी है, और लेट्स ट्राई दिस विद एग। दिस इज हाफ फ्राई एग। पहले अब थोड़ा सा तप्पोकी भी ट्राई करते हैं। तो लेट्स ट्राई तप्पोकी। इस तरह के, ये इस तरह के। और हाँ, मैं एक चीज़ बताना भूल गई कि ये आप अवन में यूज़ करेंगे, क्योंकि इसके ऊपर लिखा हुआ है अवन। ओ सॉरी, माइक्रोवेव में नहीं यूज। तो अब हम पहले राइस केक ट्राई करते हैं। बेसिकली ये जो राइस केक हैं प्लेन होते हैं, अनसॉल्टेड वगैरह। हम ऐसे करेंगे थोड़ा सा सीवीड के साथ। सॉरी। मुझे नूडल्स ज़्यादा पसंद आए।
गरम भी हो रहा है, मिर्ची भी हो रही है। थोड़ा सा पी लेते हैं पानी। डिफरेंट है, ऑब्वियस सी बात है, आपको फ्लेवर अपने टेस्ट के हिसाब से हर जगह नहीं मिला है, लेकिन हो सकता है मैंने थोड़े बनाने में गलती करती हूँ, मतलब जो भी है, क्योंकि इंस्टेंट फूड है। सॉरी गाइस, मैं तब्बोकी नहीं खा पाऊंगी क्योंकि तब्बोकी मुझे इतनी पसंद नहीं है। हाँ, नूडल्स है, रेमन आई लाइक, एंड सीवीड्स। फॉलो मी भी क्या। सॉरी तब्बोकी।
तो होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। और अगर आपको फूड के इस तरह के और व्लॉग चाहिए या इंस्टेंट फूड के जो आप चाहते हैं मैं ट्राई करूँ और फिर आपको बताऊँ कि कैसे फ्लेवर्स हैं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं। और आप मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और मुझे ग्रो करने में हेल्प करिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई चैनल। थैंक यू।